हेलो एवरीवन, वेलकम टू क्विक नोटिफिकेशन। और आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जिन्होंने नोटिफिकेशन निकाला है एनिमल अटेंडेंट यानी कि पशु परिचर के बारे में। तो इसका जो फॉर्म भरने की तिथि है वो लास्ट डेट है 17 फरवरी 2024 तक। आप अप्लाई कर सकते हैं रात के 12 बजे तक। तो इसके लिए जो उम्र है वो रखी गई है 18 से 40 वर्ष। और इसमें जो टोटल पद हैं वो हैं जो टोटल पद हैं इस भर्ती में वो करीब 5000 के आसपास हैं। तो इसका पीडीएफ आप टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हो। थैंक यू।